हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल मिस्टर मेडिको में आपका स्वागत है। आज हम एबीजी मशीन के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहेंगे और बताना चाहेंगे कि हम किस प्रकार से एबीजी करते हैं, जिसे हम आर्टियल ब्लड गैस कहते हैं। फर्स्ट टाइम में हम मशीन को ऑन करके उसका टेम्परेचर चेक करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी बटन है ऑन करने वाली। हमने मशीन को ऑन कर दिया है। इसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आ रहा है लास्ट रिजल्ट एंड आई स्टेट कॉटेज करके 2 नंबर पे। हम इसको थोड़ा और विजुलाइज होने के लिए इसकी स्क्रीन की लाइट को ऑन कर लेंगे। जो है आप देख सकते हैं इसकी लाइट ऑन हो गई। अब हम चेक करेंगे इस मशीन का टेम्परेचर। सबसे मुख्य मशीन को चलाने के लिए इसका टेम्परेचर हम जांचेंगे। टेम्परेचर जांचने के लिए मेन मेनू पे इसका हम बटन क्लिक करेंगे। मेन मेनू पे बटन क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें नंबर 1 पे एनालाइजर स्टेटस जो है कि दिखाई दे रहा है, और इसे हम चेक करने के लिए 1 नंबर की बटन को दबाएंगे। हमने दबा दिया। आप देख सकते हैं कि इसमें टेम्परेचर 28.7 है और बैटरी भी 3rd नंबर पे बैटरी 8.29 वोल्ट है। एक्चुअली इन्हीं दोनों चीज़ों को पैरामीटर्स को हम देखते हैं और देखने के बाद फिर हम जो है कि आगे बढ़ते हैं। इसके बाद रिपीट मेन मेनू पे आते हैं और मेन मेनू के बटन को हम क्लिक करेंगे। फिर हमारा एनालाइजर स्टेटस आ जाएगा और मेन स्क्रीन आ जाएगी। इसके बाद दोस्तों हम मशीन को प्रोसेस में लेंगे और लेने के बाद जब मशीन से हमें जांच करनी होगी तो हम 2 नंबर की बटन इसमें क्लिक करेंगे। जो है क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं लिख के आ रहा है स्कैन और इंटर ऑपरेटर आईडी। अगर आपको कुछ आईडी इसमें डालनी है तो आप डाल सकते हैं, और नहीं तो आप इंटर की बटन दबा सकते हैं। जो है री अगेन स्कैन और इंटर ऑपरेटर आईडी अगेन, फिर इंटर कर देंगे। अब आएगा स्कैन और इंटर पेशेंट आईडी। इसे भी हम लोग जो है इंटर कर देंगे। पेशेंट आईडी अगर डालनी है तो पेशेंट आईडी भी डाल देंगे। 2 टाइम्स इंटर करेंगे क्योंकि अगेन ये जो है कि स्कैन और इंटर करने के लिए मांग रहा है। अब आप देख सकते हैं इसमें स्कैन कॉटेज एंड लॉट नंबर। अब इसके लिए दोस्तों हम जो है जो इसकी एबीजी कॉटेज होती है जो EG7 के नाम से है, उसे हम जो है निकालेंगे, जो कि एक नॉर्मल टेम्परेचर पे रखी हुई है। इसमें pH, PCO2 और PO2, सोडियम, कैल्शियम, आयनिक कैल्शियम, हेमाटोक्रिट, SCO3, TCO2 और बेसेक्सेस SO2 और हीमोग्लोबिन जो है, ये सारी जांचें हमें इस मशीन में करने के बाद उपलब्ध हो जाएगी। अब आप दोस्तों इस कार्टेज को हम स्कैन करने के लिए इसके आगे रख देंगे, और रखने के बाद उसके स्कैनर पे ये देख सकते हैं आप बना हुआ है इसका स्कैनर। इसमें मशीन को उठाएंगे और मशीन को उठाने के बाद यहाँ पे आप बटन देख सकते हैं, स्कैन की बटन लगी है। इससे हम इसे स्कैन करेंगे। आप देख सकते हैं स्कैन करने के बाद ये रेडी हो गई एबीजी करने के लिए। जो है आप देखें एबीजी कॉटेज के लिए इंडिकेशन आ गया इसमें इंसर्ट करने के लिए। सो हम जो है फिर एबीजी कॉटेज को टीयर करेंगे। यहाँ पे टीयरिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, जस्ट यहाँ से हम टीयर करेंगे और टीयर करके इसको अलग करेंगे। अलग करने के बाद
जस्ट ये आप देख सकते हैं इसकी कॉटेज है। इसकी कॉटेज को हम इस प्रकार से पकड़ेंगे और इसे बाहर करेंगे, बाहर करके जस्ट ऐसे रख लेंगे। आप देख सकते हैं ये कॉटेज है। जो रेड कलर का मार्क दिख रहा है जस्ट उसमें जो ब्लड डालेंगे हम उसी के मार्क तक जो है कि होना चाहिए, उससे एबव या ज़्यादा नहीं रखना है। इसके बाद हम इंजेक्शन हिपैरिन सोडियम इंजेक्शन लेंगे और इसको हम एक 2 ml की सिरिंज में लोड करके सिरिंज को हिपरनाइज करेंगे। जस्ट इसमें हिपैरिन लोड किया और लोड करने के बाद फिर इसी में हम वापस कर देंगे। वापस करने के बाद ये सिरिंज हिपरनाइज हो गई है जो है। फिर दोस्तों हम इसी सिरिंज से आर्टेरियल लाइन से ब्लड सैंपल लेंगे और फीमोरल आर्टरी लाइन से भी हम ब्लड सैंपल ले सकते हैं। और लेने के बाद फिर इस सैंपल को लाके हम इस कॉटेज में डालेंगे और डालने के बाद फिर इसके रिज़ल्ट के लिए वेट करेंगे। अब दोस्तों हम आर्टेरियल ब्लड सैंपल लेके आए हैं और इसको हम इसमें डाल के थोड़ा इस निडल की एयर निकाल लेंगे जिससे कि कोई कॉटेज में एयर ना जा सके। देन इसका ये फिलिंग पॉइंट है, इस फिलिंग पॉइंट में हम ब्लड डालेंगे और एक मार्किंग जो बनी है उसी पॉइंट तक ब्लड जाना चाहिए। इसके बाद फिर हम ब्लड को रोक लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लड हो गया, फिल हो गया। इसके बाद एक क्लिप होती है, उस क्लिप को हम ऐसे क्लैंप कर देंगे। क्लैंप करने के बाद इसे हम फिर एफजी मशीन के पीछे एक स्लॉट होता है, उस स्लॉट में हम इसे इंसर्ट करेंगे और इंसर्ट करते समय खट की आवाज़ आएगी जिससे हम समझ जाएंगे कि ये प्रॉपर फिक्स हो गई। अब आप देख सकते हैं प्रोसेस रनिंग पे है। थोड़ा सा समय लग सकता है, इसलिए हम थोड़ा सा वीडियो को होल्ड करेंगे। जब चीज़ें आ जाएंगी फिर इसके बाद स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें लिखा हुआ है डू नॉट रिमूव कॉटेज। जब तक ये कैलिब्रेशन चल रहा है तब तक आप इस कॉटेज को निकालना नहीं है, और जब ये पूरा आ जाएगा लास्ट तक 0 तक तो फिर एफजी का रिजल्ट इसमें शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं एनालाइजिंग पे चल रहा है, बस थोड़ी ही समय बाकी है रिजल्ट आने में। यस दोस्तों देख सकते हैं रिज़ल्ट आ चुका है जिसमें pH 7.343, PCO2 48.5, PO2 105, बेसिक्सेस +1, SU3 26.3, TCO2 28, SO2 98%। स्क्रीन में ही सारे रिज़ल्ट देखने हैं तो हम इस बटन को भी दबा देंगे तो हमें दूसरी रीडिंग दिख जाएगी। आप देखिए इसमें सोडियम 141, पोटेशियम 6.2, कैल्शियम 1.12, हेमाटोक्रिट 36, हीमोग्लोबिन 12.2 इसमें शो हो रहा है। दोस्तों अब इसमें प्रिंट का बटन है जो यहाँ पे, इसे हम क्लिक करेंगे तो आगे यहाँ पे प्रिंटर में आप देख सकते हैं ये प्रिंट रिपोर्ट हो रही है और रिपोर्ट प्रिंट हो गई है। रिपोर्ट प्रिंट होने के बाद हम मशीन में 1 नंबर का ऑप्शन दबाएंगे तो
कॉटेज हमें रिमूव करने का ऑप्शन मशीन देगी। सो हम कॉटेज ऐसे पकड़ के रिमूव कर लेंगे। रिमूव करने के बाद फिर इसे हम डिस्कार्ड करेंगे। ऐसे हम जो है और भी वीडियो हर एक इंस्ट्रूमेंट के बारे में दिखाते रहेंगे, इसलिए आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करते रहें। धन्यवाद।